अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। ये जनाब ये मत्तियां वाला से मैं वीडियो बना रहा हूँ। ये हमारी जगह जो छम जिसे कहते हैं, मूंजी वगैरह काश्त करते हैं लोग, ये सारा डूबा हुआ है। ये सामने दरियाए तवी है, बहुत ज़्यादा पानी आया, तकरीबन हर चीज़ डूबी हुई है। अल्लाह सब का हामी नासर हो। ये आगे सब जो है ना, कुरी, माड़ी, सुरखपुर, कोटली वगैरह, ये सारे तकरीबन खतरे में। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा है।